दोस्तों नमस्कार। ये गाड़ी आज दिल्ली बाजार वेयर हाउस मुजफ्फरनगर से सहारनपुर पहुंच चुकी है। 22 तारीख अक्टूबर 2024। गाड़ी का नंबर आप चेक कर सकते हो और गाड़ी की अनलोडिंग आपको दिखाते हैं। देखिए गाड़ी की अनलोडिंग हो रही है। ये चेक कीजिए आप, अनलोडिंग होती है गाड़ी की। तो आप भी अपना ऑर्डर लगाइए और अपना माल पाइए। थैंक यू।